अस्सलाम वालेकुम गाइस, दिस इज अहमद फ्रॉम फोशान मोटरसाइकिल एक्सेसरीज CS नियॉन लाइट। आज आपके लिए लेकर आए हैं जो कि आप मोटरसाइकिल के बैक पर आप लगा सकते हैं। बहुत ज्यादा खूबसूरत लाइट है, आप ये चेक करें। साइड में जो इसका ओवल शेप है, ओवल शेप में लाइट मिल जाती है। जो इसके किनारों पे काम हुआ है वो है नियॉन लाइट पे बनी हुई है और बीच में लिखा हुआ है CS और क्राउन का शेप है। ये इसमें दो फंक्शन होते हैं। अगर आप ब्रेक लगाते हैं तो ब्रेक पे करेगा फ्लैशिंग, और वैसे पार्किंग में आप जैसे लाइट जलाते हैं, हेडलाइट जलाते हैं रात में, तो ये जलेगा डायरेक्ट जलता रहेगा और ब्रेक पे जलेगा फ्लैशिंग। मैं आपको इसका देता हूँ डेमो, आप चेक करें। इतना ज्यादा जबरदस्त और यूनिक लाइट है, आपको यकीनन पसंद आएगी। ऑनलाइन बाय करने के लिए आप हमसे व्हाट्सएप पर राब्ता कर सकते हैं और हमारे यूट्यूब चैनल आप जरूर सब्सक्राइब करें मजीद आइटम्स देखने के लिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू सो मच।